तो ये बात है कल की। चुप चुप बिल्कुल चुप। अरे तू चुप रे बुड्ढे। कल मैं ऐसे ही टिकटॉक देख रहा था और फिर मुझे ये बंदा मिला। अब इसकी बारी। ये बच्चा है बोल के छोड़ेगा नहीं, मैं घुसा डालेगा सीधा। मुझे बच्चा समझा क्या? हाँ डालूंगा। अरे ये भाई तो अलग ही स्वैग में जी रहे हैं। नहीं, कौन बंदा होता है वो जो गोली मारने के बाद इतने अच्छे तरीके से डांस करके जाता है। एक बार ये साइड वाले आर्टिस्ट को तो जरा देखो। अब इसकी बारी। ये बच्चा है बोल के छोड़ेगा नहीं, मैं घुसा डालेगा सीधा। मुझे बच्चा समझा क्या? हाँ डालूंगा। हमारे स्वैग वाले भाई ने सिर्फ एक गोली चलाई थी, लेकिन उससे निकल गई 2 गोलियां और वो साइड वाला भी नीचे गिर गया। मुझे तो लगता है वो साइड वाला इसीलिए गिरा क्योंकि उसने ये देख लिया कि कोई हाथ से गोली मार के कैसे बंदे को लेटा सकता है। जरा नजर फिर इस बंदे पे डालो। ये बंदे तो इन लोगों से भी अलग ही स्वैग में गिरा है। ये लोग टिकटॉक बना रहे लेकिन वो बंदा फेसबुक के लिए पोस्ट दे रहा है, फोटो खींचने का पोस्ट दे रहा है। ये देखो। अरे भाई लोग, ये वीडियो में तो जरा नजर डालो। माँ, मुझे सब दिखाई दे रहा है। नहीं भाई, ये क्या मजाक हो रहा है? मैं तो जब ये भाई का वीडियो पहली बार देख रहा था तब मेरी इतनी हंसी निकल रही थी कि मैं रोक ही नहीं पाया था। साला ये क्या देख लिया मैंने। जब तक ये भाई डांस कर के टिकटॉक स्टाइल में जा रहे थे, पीछे से ये बंदा उठ गया और ये भाई तो और ये हमारे डॉन भाई को तो स्वैग वाले भाई को तो क्या ही बोलूं मैं। पहले इनको कुछ भी नहीं दिखाई दे रहा था, लेकिन जब इनको दिखने लगा तो डायरेक्ट उन्होंने पता भी कर लिया कि उनका बंदा किधर है और डायरेक्ट गोली निकाल के वहीं पर एम डायरेक्ट लगा दिया। इतना एम तो मेरा साला फ्री फायर में भी नहीं है। अबे साले। चलो अब ये भाई की दूसरी वाली वीडियो देखते हैं। मेरा गर्लफ्रेंड मुझे छोड़ दिया। मेरा गर्लफ्रेंड का कल शादी है। अब क्या करेगा भाई? करना क्या है? पूरे बारात को बम से उड़ा दूंगा और क्या। अरे ये वीडियो में ये क्या है? ये भाई के बंदी को किसी और ने ले लिया है और ये बंदा बम से उड़ा देगा पूरा बारात को। और ये पीछे वाले बंदे को तो देखो जरा, इसको क्या हो गया? उसने जमीन पर गोली चलाई थी लेकिन ये कैसे उड़ गया? ये समझ में ही नहीं आया। आपको समझ आया क्या? आएगी भी नहीं क्योंकि ये इन लोगों का लॉजिक इनटू 100 है। और भाई लोग, अगर तुम लोगों को कथक पसंद है तो क्या कर रहे हो तुम लोग जाओ और टिकटॉक पे ये बंदे को फॉलो करो क्योंकि ये बंदे टिकटॉक में एक्शन से भी ज्यादा कथक सिखाता है। ये देखो, इस वीडियो को तो देखो जरा। तू बचेगा नहीं, मारेगा मुझे साला चिरकुट। नाम तो सुना होगा मेरा, कांचा। नहीं भाई, मेरे पास तो कोई फाज नहीं है। मुझे छुट्टी दे दे आप लोग सारे। नहीं, यहाँ पर चल क्या रहा है? ये बंदे किसी को मारता है और उसके बाद डांस करने लग जाता है। ये कैसा स्वैग है? चलो अब हम एक बार पुराने ट्रेंड पे नजर डालते हैं। पहले तो वो सस्ता जोकर को देखते हैं क्योंकि वो उसको देखे हुए बहुत ज्यादा टाइम हो गया है। तुम दुश्मनों की बात करते हो, अरे हमें तो अपने देखकर जल जाते हैं। वो जो सुबह तक ना उतरे, हर रात नशा चढ़ता है। नंबर मेरा बाद में मैसेज मुझको कर देना। अरे वाह भाई वाह, ये भाई तो बहुत ही सुधर चुके हैं। अब तो ये अपने वीडियो में जोकर वाली फेस भी नहीं दिखाते हैं। बहुत अच्छे भाई, इन लोगों को रोस्ट करके ये लोग बहुत ही अच्छे बन चुके हैं। अब हम दूसरे वाले ट्रेंड वाले वो बंदा क्या है वो, उसी को देखते हैं। हेलो गाइस, आई एम सन्नी लियोनी। मैं कहना चाहता हूँ टिकटॉक की पब्लिक कहते सन्नी को ढंग का काम करो कि मैं ढंग का काम कर रहा हूँ। चप्पल खरीद रहा हूँ, चप्पल बेच रहा हूँ। बताओ, कोई खरीदता भी नहीं है। कम वक्त मेरी दुकान पे आके मक्खी आके बैठ गई। चप्पल ले लो, चप्पल। भैया चप्पल दिखाना है। कितने नंबर का है?
ये वाली नहीं वो नहीं, ये वाला चप्पल। ये वाली नहीं, ये वाला, ये वाली नहीं, ये वाला चप्पल चाहिए। लेना मैंने आई। अरे भाई ये भी बहुत ही सुधर चुका है, ये लोग भी रोस्ट होने के बाद बहुत ही सुधर चुके हैं, बहुत बदल चुके हैं। ये तो बहुत अच्छा करने लग गया है, पहले बातें बोल के सबको पका था और अब तो चप्पल बेचने लग चुका है। बहुत अच्छे भाई, बहुत अच्छे, ऐसे ही काम करते रहो। और जाने से पहले मैं फिर से आप लोगों का एक हमारा दिनेश डॉन का वीडियो दिखाता हूँ। मेरा बाप बदमाश था, मैं भी बदमाश ही हूँ। जब 16 साल का था खलनायक देख ली उससे दिन तक। मेरे लिए तो इतना काफी है। अगर तुम लोगों को ये वीडियो, तुम लोगों को और भी ऐसे ही रोस्ट वीडियो चाहिए तो लाइक करो और चैनल को सब्सक्राइब करो। ये मेरा फर्स्ट रोस्ट वीडियो है, ज्यादा से ज्यादा शेयर करो एंड थैंक्स फॉर वाचिंग।